देखो जो पेड़ हम ये वाले लेके आए थे, जो मैंने आपको दिखाई थी, ये जो पेड़ है, तो फाइनली हम इनको लगा रहे हैं यहाँ पर। ये देखो इनकी मिट्टी तैयार हो रही है। पीनू ने पेड़ लगा दिया है, जो ये अमरूद का। अब इसका पेड़ ये लिया, ये दूसरे अमरूद का है। ठीक है।